नस्ली बरादरी की वजारत और नेशनल इमरजेंसी मैनेजमेंट एजेंसी ने वीडियोज की सीरीज को बनाने के लिए मिलकर काम किया है ताकि हमारी बरादरियों को मालूम हो कि मुख्तलिफ आफात और हंगामी हालात की तैयारी करने के लिए क्या करना है और जब इनसे वास्ता पड़े तो इनसे कैसे निबटना है हंगामी हालात किसी भी वक्त कहीं भी पेश आ सकते हैं इनमें जल्जले सैलाब तूफान सुनामी आग और आतिश फशानी सरगर्मी शामिल है जब कोई हंगामी सूरत हाल पैदा होती है तो सिविल डिफेंस या इमरजेंसी सर्विसेज उन लोगों की मदद करने में मसरूफ होंगी जिन्हें उनकी सबसे ज्यादा ज़रूरत है लिहाजा ये जरूरी है कि आपके पास अपनी और अपने खानदान की देखभाल करने का मंसूबा हो इस वीडियो में बताया गया है कि तूफान में क्या करना है न्यूजीलैंड अक्सर तूफानों की जिद में आता है जो तेज हवाएं शदीद बारिश या बर्फबारी गरज चमक आसमानी बिजली टोर्डोज और समुद्री तगयानी ला सकते हैं तूफान आने से पहले अपनी इमलाक को तेज हवाओं के लिए तैयार करें जो बड़ी भारी भरकम अशिया को उठाकर घरों पर गिरा सकती हैं किसी भी ऐसी चीज को अंदर ले आए या बांध दें जिसे तेज हवाएं तोड़ सकती हैं या उठा सकती हैं बायदगी से दरख्तों का मुआना और उनकी काट छाट करें क्योंकि तेज हवाएं अक्सर कमजोर शाखों को तोड़ देती हैं और अपनी प्रॉपर्टी से किसी भी तरह के मलबे या खुली चीजों को हटा दें जैसे आग जलाने की लकड़ी इस बात को यकीनी बनाए की आपके पास खिड़कियों की मरम्मत के लिए सामान और औजार तैयार है जैसे तिरपाल बोर्ड और डक्ट टेप और अपने घर में एक ऐसी महफूज जगह की निशानदेही करें जहां तूफान के दौरान सब लोग इकट्ठे हो सकते हैं ये एक ऐसी जगह होनी चाहिए जहां खिड़कियां, रोशनदान या शीशे के दरवाजे ना हों। पालतू जानवरों को घर के अंदर रखें क्योंकि वह तूफानों से परेशान हो सकते हैं और उनके लिए आपके साथ रहना ज्यादा आरामदेह और महफूज है तूफान के दौरान अंदर रहें बाहर इधर उधर ना चलें और जब तक जरूरी ना हो गाड़ी ना चलाएं। तमाम दरवाजे और खिड़कियां बंद कर दें और उन पर पर्दे और ब्लाइंड कर दें ताकि टूटे हुए शीशे से चोट लगने के खतरे से बचा जा सके गसिल के टब पानी के नलकों और सिंक से दूर रहें मेटल पाइपों और प्लम्बिंग में आसमानी बिजली गिरने की सूरत में बिजली गुजर सकती है लिहाजा अपने हंगामी जखीरे से पानी इस्तेमाल करें उन छोटे आलात के प्लग निकालना याद रखें, जो बिजली की मकदार में इजाफे से मुतासर हो सकते हैं अगर आपकी बिजली चली जाए तो बड़े आलात के प्लग निकाल दें ऐसा करने से बिजली बहाल होने की सूरत में बिजली की मकदार में इजाफे और मुमकिना नुकसान में कमी लाई जा सकती है तूफान के बाद उस सूरत में अपनी मुकामी काउंसिल से रबता करें जब आपके घर या इमारत को शदीद नुकसान पहुँचा हो और उनसे मलबे को महफूज तरीके से साफ करने के बारे में मशवरा तलब करें मजीद बारिशों सैलाब लैंड स्लग और मलबे के खतरा के हवाले से भी चौकन्ने रहें खासतौर पर गाड़ी चलाते हुए तूफान लैंड स्लाइडिंग को मुतहरक कर सकते हैं लिहाजा आपको लैंड स्लाइडिंग की इंतबाह अलामत का इल्म होना चाहिए ताकि अगर आपको यह अलामत नजर आए तो आप तेजी से इकदाम उठा सकें ढुलवानों की निचली जमीन के थोड़ा बहुत अपनी जगहों के, के दरमिया और और इसके अलावा इमारतों से बाहर फिक्सर जैसे सीढ़ियों पर भी नजर रखें के वो घर के बाकी हिस्सों से दूर हट या झुक तो नहीं रहे इसके अलावा जमीन सड़क फुटपाथ रिटेनिंग वॉल्स और दीगर सख्त सतहों पर दरारें और उभार बनने और दरख्तों रिटेनिंग वॉल्स पर फेंसेज के झुकने पर भी नजर रखें अगर लैंड स्लाइडिंग हुई है या आपको लगता है कि होने वाली है तो अपना ग्रैब बैग पकड़े और वह जगह जल्दी से छोड़ दें और जिस इमारत में आप मौजूद हैं वहाँ से निकल जाए किसी भी हंगामी सूरत हाल के बाद सिविल डिफेंस और हंगामी खिदमत का मशवरा सुने और ऐसा कुछ ना करें जिससे आपकी हिफाजत को खतरा लाक होने का खदशा हो या आपकी इमलाक को मजीद नुकसान पहुंचने का इम्कान हो अगर हो सके तो अपने पड़ोसियों को चेक करना और दूसरों की मदद करना याद रखें खास तौर पर वो लोग जिन्हें इजाफी मदद की जरूरत हो सकती है अपनी इंश्योरेंस का बाकायदगी से जायजा लेना यकीनी बनाएं। आपके घर और सामान के लिए इंश्योरेंस कवर होना जरूरी है ताकि आपको किसी आफत में नुकसान पहुंचने की सूरत में आपको अपनी जिंदगी मामूल पर वापस लाने में मदद मिल सके आपके पास इंश्योरेंस ना होने की सूरत में हालात को मामूल पर लाने में ज्यादा वक्त लगेगा और इस दौरान आप और आपके घर आने के लिए मजीद मुश्किल पैदा हो सकती है अगर आपके घर को नुकसान पहुंचा है तो जितनी जल्दी मुमकिन हो अपनी इंश्योरेंस कंपनी से रोक करें अगर आप किराएदार हैं तो अपने मालिक मकान और अपने सामान की इंश्योरेंस कंपनी से रहा करें हंगामी हालात की तैयारी और उनसे निपटने के बारे में मजीद मालूम के लिए डब्ल्यू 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 डॉट गेट रेडी डॉट जी ओ वी टी डॉट एन जेड पर जाए याद रखें अगर आपको हंगामी सूरत हाल में सरकारी खिदमत से रता करने की जरूरत हो और जुबान के सिलसिले में मदद की जरूरत हो तो आप एक मुतरजम की दरख्वास्त कर सकते हैं